गाइस मैं हूं आप सभी को याद होगा कि हमने ये वाला जो साइलेंसर है ये बनाया था। तो उधर ना ये नॉर्मल आप सभी को मैं सुना देता हूँ कितनी लाउड आवाज करता है। यहाँ पर देखना आपने देखी गई जैसे साइकिल का पैडल देते हैं, अपने साइकिल का टायर हो आगे की ओर बढ़ता है, इसके अंदर आवाज आने लगती है और वो भी बहुत आवाज आती है क्योंकि इसका शेप है जो भोपू की तरह है। तो आप सभी को पता है कि ये कितनी ज़्यादा लाउड करती है। हमने वैसे भी 2-4 वीडियो बना चुके हैं इसकी साइलेंसर के। सोचो नॉर्मली ऐसे नॉर्मल सी प्लेस पर या फिर नॉर्मल से हवा में वातावरण में तो ये आसानी चल जाती है, लेकिन सोचो यहाँ पर इतना बड़ा स्विमिंग पूल, सोचो इसके अंदर कैसी आवाज़ आएगी, यानी कि ये पानी के अंदर आवाज़ करेगी। आज की वीडियो में हम यही ट्राई करेंगे। तो वीडियो को तो लाइक, चैनल को तो फटाफट से इसके अंदर डाल दें। तो वजह ना आप चलते हैं इसके अंदर की कैसी आवाज़ आती है। आप सभी को होता है कि पिछली वीडियो में साइकिल पानी के अंदर नहीं चल पाती है, तो मैं एक बार ना अंदर से ना गाइस इसके अंदर ना बिल्कुल आवाज नहीं आती। एक बार देखना और इसमें सर पूरा पानी से भर चुका है। यहाँ पर देखना मैंने बात करता अब बंद हो जाएगा। भोपू की तरह ये ना पूरी तरह से पानी से भर जाती है, इस वजह से आवाज नहीं आती। और एक बार फिर से ट्राई करते हैं, तो मैं पूरा भीग चुका हूँ, बिल्कुल आवाज ही नहीं आ रही। एक सेकंड रुकना, यहाँ से ढक्कन खोल के एक बार ट्राई करते हैं। ढक्कन खोल देखो मैंने बोतल का ढक्कन खोल दिया, तो अब इसके अंदर पानी जैसे जाएगा ना वो सारा आगे को निकल जाएगा। अब देखना तो जरा ना बाहर अच्छी तरीके से काम करिए, तो भी क्या करते समझ चलते हैं। अंदर जाते ही आवाज बंद हो जाती है, यानी कि ये जो गजर हमारा जो घर पर बनाया गया है, देखना अभी बेंड मन तो वो देख साले से कितना पानी अंदर जाते ही गजर। ये बात ये भी हो सकती है कि अंदर गजरा ही पानी से बाहर नहीं आ पा रहा है, इसकी आवाज़ यहाँ पर पानी के अंदर डर जाए कि पानी के अंदर जाने के बाद आवाज़ कम हो जाती है। हालांकि थोड़ा सा तो सुनाई देता है, बट इतना ज़्यादा नहीं सुनाई दिया। तो हम मिलते हैं गजरे से ही धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।